Dear students, the topic of this lecture is mononuclear carbonyls. So you have already studied about the classification of carbonyls, metal carbonyls, and in that you have studied that carbonyls can be classified on the basis of metals and on the basis of carbonyl, the mode of attachment of carbonyl. So we have already studied about the mononuclear carbonyls. Mononuclear carbonyls means only one type of metal is present and only one element is present. So that are known as mononuclear carbonyls. So we will study their preparation methods, how carbonyls can be prepared, how monocarbonyls can be prepared, and how polycarbonyls can be prepared. So I will discuss only four general methods for the preparation of carbonyls, metacarbonyls. Two methods for mononuclear and two methods for polynuclear metal carbonyls. So first method, pehla method kya hai? It is direct carbonylation method. So pehla method hai direct carbonylation, means you can see that this nickel and iron directly react with this carbonyl. So because these two metals, they are already reduced, they are metals, so they can easily react with carbonyl. There may be some pressure and temperature conditions, and under these conditions they can directly react with carbonyl to form mononuclear metal carbonyls. So you can see that this nickel, when react with carbonyl at room temperature, one atmospheric pressure, then it can form tetracarbonyl nickel. And this iron, when it can react directly with carbonyl, direct reaction kar sakta hai, but the temperature and pressure conditions are 200 degree centigrade and 200 ATM, and then this pentacarbonyl iron can be prepared. So this is the easiest method. Then the second method is reductive carbonylation method. दूसरा method क्या है? Reductive carbonylation method है. Reductive carbonylation method में actual में क्या क्या हम important चीजें ले सकते हैं, क्या requirements है इस reductive carbonylation की? क्योंकि reductive carbonylation है तो इसमें reduction करना है. यहां ऊपर जो हमने method पढ़ा, इसमें पहले से ही iron और nickel reduced form में है, लेकिन यहां पर जो हम लेंगे ट्रांजिशन मेटल ऑक्साइड्स और हैलाइड्स, कुछ भी ले सकते हैं, ट्रांजिशन मेटल ऑक्साइड्स और ट्रांजिशन मेटल हैलाइड्स. तो क्योंकि ये ट्रांजिशन मेटल ऑक्साइड्स एंड हैलाइड्स हैं, तो हमें इनको क्या करना पड़ेगा, रिड्यूस. रिड्यूस करने के लिए क्या चाहिए, रिड्यूसिंग एजेंट. तो इनको मेटल में कन्वर्ट करना पड़ेगा. ट्रांजिशन मेटल ऑक्साइड भी मेटल में कन्वर्ट होगा और ट्रांजिशन मेटल हैलाइड भी मेटल में रिड्यूस होगा. तो उनको रिड्यूस करने के लिए वी रिक्वायर सम रिड्यूसिंग एजेंट. तो फर्स्ट रिक्वायरमेंट इज ट्रांजिशन मेटल ऑक्साइड और हैलाइड. सेकंड इज रिड्यूसिंग एजेंट. सो रिक्वायरमेंट इज रिड्यूसिंग एजेंट. रिड्यूसिंग एजेंट्स लाइक LiLH4, H2 मेटल्स मे बी देयर, NaAlMg. थर्ड रिक्वायरमेंट इज कार्बोनिल. अब ये किससे रिएक्ट करेंगे, कार्बोनिल से रिएक्ट करेंगे, क्योंकि क्या बनना है, कार्बोनिल, इसलिए क्या चाहिए, कार्बोनिल. फिर हमें चाहिए टेम्परेचर और प्रेशर की कंडीशन. तो टेम्परेचर और प्रेशर लगभग अप टू 300 डिग्री सेंटीग्रेड एंड प्रेशर अप टू 300 ATM. ये दीज आर द रिक्वायरमेंट. एक और रिक्वायरमेंट है, अब ये रिएक्शन होगी किस मीडियम में. सो फॉर दैट मीडियम वी रिक्वायर सम सॉल्वेंट्स. दीज आर सम ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स, THF, टेट्राहाइड्रोफ्यूरॉन, ईथर, डाइमिथाइलिन ग्लाइकॉल, डाइमिथाइल ईथर डिग्लाइम. सो these are the requirements for the synthesis of metal carbonyls by reductive carbonylation, because in this method we are using metal oxide or metal halide. So to reduce these metal oxides or halides, इनको reduce करने के लिए, metal oxides और metal halides को reduce करने के लिए क्या चाहिए, reducing agent. उसके अलावा क्या चाहिए, carbonyl. फिर क्या चाहिए, टेम्परेचर और प्रेशर की कंडीशन. और क्या चाहिए, सॉल्वेंट जिस पर ये प्रोसेस हो पाएगी. तो दिस इज द एग्जांपल ऑफ, यहां से इस मेथड से हम
दोनों तरीके के कार्बोनिल्स बना सकते हैं, मोनो न्यूक्लियर कार्बोनिल्स एज वेल एज पॉली न्यूक्लियर कार्बोनिल्स। तो यहाँ पर एक एग्जांपल मैंने मोनो कार्बोनिल्स का दिया हुआ है, जैसे ऑस्मियम का ऑक्साइड जब कार्बोनिल से रिएक्ट कर रहा है, 250 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर है, 350 एटीएम टेम्परेचर है, तो ऑस्मियम का ऑक्साइड बन रहा है। ऐसे आप देख सकते हैं जब हम क्रोमियम का क्लोराइड ले रहे हैं तो हमको रिड्यूसिंग एजेंट की जरूरत भी पड़ रही है, कार्बन मोनोऑक्साइड चाहिए, 70 एटीएम प्रेशर चाहिए, 115 डिग्री सेंटीग्रेड ईथर एज अ सॉल्वेंट चाहिए, और एक रिड्यूसिंग एजेंट और चाहिए, दैट इज LiAlH4। तो ये जो मैंने आपको दिखाए हैं दो सिंपल रिएक्शंस दिखाई हैं जिसमें कि मोनो न्यूक्लियर कार्बोनिल्स का फॉर्मेशन हो रहा है, लेकिन इस मेथड से फिर हम पॉली न्यूक्लियर कार्बोनिल्स भी प्रिपेयर कर सकते हैं। अब अगर हम ये देखिए, यहाँ पर ये भी मोनो न्यूक्लियर कार्बोनिल है जो इस मेथड से बनाई हुई है, VCl3 6CO, दीज आर द रिक्वायरमेंट, सो वी कैन फॉर्म द कार्बोनिल ऑफ वेनेडियम। इसके अलावा हम इस मेथड से पॉली न्यूक्लियर मेटल कार्बोनिल्स भी सिंथेसाइज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये मेथड दोनों के लिए है, रिडक्टिव कार्बोनाइलेशन फॉर पॉली न्यूक्लियर कार्बोनिल्स एंड डाई न्यूक्लियर कार्बोनिल्स एंड मोनो न्यूक्लियर कार्बोनिल्स। अब अगर हम एक कुछ ऐसे मेथड्स देखें जो केवल पॉली न्यूक्लियर कार्बोनिल्स के लिए हैं, वो मेथड है, सिंपल मेथड इज फोटोलिसिस। तो अगर हम मोनो न्यूक्लियर कार्बोनिल लें और उसको फोटोलिसिस कर दें, यानी फोटोन की प्रेजेंस में अगर वो तोड़ा जाए इन प्रेजेंस ऑफ ग्लेशियल एसिटिक एसिड, तो ये क्या बना रहा है, डाई न्यूक्लियर कार्बोनिल। तो सिंपल सी रिएक्शन है, मोनो न्यूक्लियर विल कन्वर्ट इनटू डाई न्यूक्लियर और पॉली न्यूक्लियर कार्बोनिल्स फोटोलिसिस फोटोन की प्रेजेंस में। एंड सेकेंड मेथड इज थर्मोलिसिस। सेकेंड मेथड क्या है, थर्मोलिसिस। तो यहां पर ये जो एक जो जो लोअर कार्बोनिल्स हैं वो हायर कार्बोनिल्स का फॉर्मेशन कर रहे हैं। एक्चुअली जो फोटोकेमिकल रिएक्शंस हैं और जो थर्मोलिटिक रिएक्शंस हैं उनके थ्रू जो लोअर कार्बोनिल्स हैं वो हायर कार्बोनिल्स का फॉर्मेशन कर रहे हैं। तो ये यहाँ पर आप देख सकते हैं कि CO2 CO8 से क्या बन रहा है, पॉली न्यूक्लियर कार्बोनिल CO4 CO12 टाइप। सो दीज आर द डिफरेंट मेथड्स फॉर सिंथेसिस ऑफ मोनो कार्बोनिल्स एज वेल एज पॉली न्यूक्लियर कार्बोनिल्स। सो आई हैव गिवन यू ओनली फोर मेथड्स, फोर जनरल मेथड्स। सो वन मेथड इज प्रिपरेशन मेथड, अगर हम देखें तो फर्स्ट मेथड इज इट इज डायरेक्ट कार्बोनाइलेशन, देन रिडक्टिव कार्बोनाइलेशन, देन फोटोलिसिस, देन थर्मोलिसिस। सो दीज आर द जनरल मेथड्स फॉर प्रिपरेशन ऑफ मेटल कार्बोनिल्स।